पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लाहू अले वसलम विरुद्ध अपशब्द वापरणाऱ्या महंत रामगिरी यांच्या विरुद्ध शासनाने कठोर कारवाई करावी म्हणून शुक्रवार दिनांक सहा सप्टेंबर दोन हजार चोवीस रोजी नांदेड जिल्ह्यातील देगलूर तालुक्यात मरखेल पोलीस स्टेशन अंतर्गत मंडळ हनेगाव येथील मुस्लिम समाजाच्या वतीने महंत रामगिरी यांच्याविरुद्ध तीव्र धिक्कार करून हणेगाव पासून मरखेल पोलीस स्टेशन पर्यंत मोर्चा काढून मरखेल पोलीस निरीक्षक यांना सविस्तर तक्रारी अर्ज सादर करून एफ आय आर दाखल करून महंत रामगिरी यास अटक करण्याची मागणी करण्यात आली शासनात सादर करण्यात आलेल्या निवेदनात पैगंबर हजरत मोहम्मद सलाहू अले वसलम यांच्या विरुद्ध विविध ठिकाणी शहाण्या माणसाकडून महंतांकडून अपशब्द वापरणे म्हणजे यांच्या अकलेचे लखतरे उडाले आहेत की काय प्रवचन देणे म्हणजे आपल्या अनुयायांना धार्मिक प्रवचन देण्याऐवजी दुसऱ्या धर्मांविरुद्ध त्यांचे पैगंबर विरुद्ध अपशब्द वापरून हे प्रवचन होईल का म्हणजे हे महंत नसून राजकीय पुढाऱ्यांचे हस्तक चमचे बनले आहेत तरी अशा महंत असे प्रवचन देणाऱ्या विरुद्ध शासनाने कडक कायदे करून कठोर शिक्षा ठोठावी अशी मागणीही हनेगाव मरखेल मंडळातील सर्व मुस्लिम बांधवांकडून करण्यात येत आहे तसेच जबाबदार व्यक्ती आमदार नितेश राणे यांच्या विरुद्धही यांनी आपल्या भाषणात लोकांना चिथावणी लावून देऊन इस्लाम धर्माबद्दल तीव्र अपशब्द वापरल्याबद्दल त्यांची आमदारकी रद्द करून त्यांच्या विरुद्ध पण कडक व कठोर कारवाई करून कठोर शिक्षा ठोठवण्यात यावी असेही गांभीर्य ओळखून मुस्लिम समाजाच्या वतीने या प्रसंगी मागणी व सविस्तर तक्रारी अर्ज करण्यात आला आहे मुख्यमंत्री म्हणजे हे एका विशिष्ट धर्माचे व्यक्ती नसतात मुख्यमंत्र्यांची खुर्ची व पद म्हणजे सर्व धर्म समभाव राज्यातील सर्व धर्मातील नागरिकांना घेऊन त्यांचे व्यक्तिगत कायद्याचे रक्षक म्हणून मुख्यमंत्री यांना संबोधण्यात येते मात्र महाराष्ट्र राज्याचे मुख्यमंत्री हे हिंदुवाद करून महंत रामगिरी आमदार नितेश राणे यांसारख्या दोषी व्यक्तींना सोबत घेऊन त्यांना पाठीशी घालण्याचा प्रकार राज्यात जर घडत असेल तर आज महाराष्ट्रात यापेक्षा वाईट कायदा व सुव्यवस्थेची परिस्थिती कोणतीही शासनाच्या काळात झाली नव्हती अशी बिकट परिस्थिती महाराष्ट्र राज्याची झाली आहे असे म्हटल्यास वावगे ठरणार नाही हमारे मजहब के ताल्लुक से हमारे नबी के शान में जो भी बात गलत की गई वो ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि तो हम किसी के मजहब के बारे में नहीं बोल रहे तो हमारे मजहब के बारे में भी कोई गलत नहीं बोलना चाहिए इसीलिए हम तमाम लोग जो है ना पूरे शांतता के साथ खामोशी के साथ आके यह हम हमारी अर्ज़ दे रहे हैं आपको ताकि ऐसा कोई दोबारा हमारे मजहब के ताल्लुक से ना बोले मुस्लिम समाज के ताल्लुक से नहीं बोलना चाहिए और हमारे धर्म गुरु के नबी के तालुक़ से ऐसा नहीं बोलना चाहिए ये गलत है इसके बारे में आप अच्छा आज हम हनीगों के जानब से पूरी आवाम की जानब से मरकल पोलिटिशन जाकर जो महाराज ने हमारे रसूल पैगम्बर वसल्लम के बारे में जो गलत तल्फा में बयान किया हालांकि संतों का काम ये होता है कि हर धर्म का अपना अपना पालन करने की पाल उसके और अमल पर चलने की पूरी आवाम को समझाने का काम होता हालांकि दूसरे धर्म के बारे में तो खिलाफ़ बोलना ये संतों का काम हमारे मुनासिब में हमारे न, समझ में नहीं दिखता वो अच्छा क्यों तो नितेश राणे जो अमदार है एक पार्टी का बीजेपी का उसने भी मस्जिद के अंदर जाके के आयल फैल में घुस के चुन के मारूँगा यह अल्फाज में बात किया हालांकि उसको पता होना चाहिए संविधान ने हर एक को संविधान के पालन के अंदर उसके दायरे में रह के बात करने का अधिकार होता फिर जिस संविधान की शपथ लेके उन्हें आमदार बना वो राणे फिर वो राणे आज आयल फाइल बात करके इसी हमारे कौम के जो भी मसाइल है उसको दबाने की और डर में रखने की बात करता तो ये उसके आमदार पद को शोभा नहीं देता उन्हें अपने दायरे में रह के समाज का काम करना चाहिए हालांकि दूसरे धर्म के लोगों को डरा धमका के रखने का ये उसका काम नहीं है संविधान सबको ज़्यादा देता अपने अपने धर्म का पालन करने की और वो काम में उन्हें हमारे लोगों को डरा के बात करने की कोशिश करा ये उसके भी हम कड़ी निंदा करते हैं निते, नितेश राणे की और ये जो महाराज है मैं उसका नाम भी नहीं जानता लेकिन और नाम के बारे में हम उसे बोल भी नहीं सकते ये भी हमारे पैगंबर पर बारे कड़ी टिप्पणी करी हम इसकी भी कड़ी निंदा करते हैं हमारे आवाम के तरफ से हम मरकेल पोलिटेशन जाके उसके बारे में निवेदन दे के आए पी आई साहब से बात करके पी आई वरिष्ठ अधिकारियों से बात करके मैं उसके बारे में यफ आई आर करता हूँ बोल के बोले हमारे को बात करके आए अभी अब इसके बारे में अगर से आज भी ये इसके बारे में एफ आर नहीं होगा ये दोनों के बारे में भी तो इसके बारे में रस्तारों को आंदोलन करके कड़ी निंदा करेंगे इनकी और भी हम अभी इससे ज़्यादा ताकत लगा के कानून के डायरे में रखे हम काम करेंगे इतना हम बोलना चाहते हैं खुदाफि मैं मोहम्मद असलम खान जामा मस्जिद के इमाम होने की हैसियत से तमाम आवाम और मस्जिद के कमेटी स्टेशन जाकर एक अप्लीकेशन देकर आया इसलिए कि हमारे नबी की शान में जो शख्स मुस्ताफ़ी किया मैं उसका नाम लेना पसंद नहीं करता लेकिन जो भी शख्स हमारे नबी की शान में मुस्ताफ़ी किया मैं उसके ऊपर तमाम गाँव वालों और मस्जिद की कमेटी की जानब से अप्लीकेशन लेके आया हूँ इसलिए कि वो हमारे मजहब और हमारे नबी के ख़िलाफ़ बोला अगर हम तमाम लोग आ, ऐसी बातें सुनकर खामोश रहेंगे तो और भी इंतजार लोगों में फैलेगा और भी लोग बोलेंगे इसलिए मैं तमाम लोगों को इतिहाद के साथ तमाम लोगों के साथ खामोशी के साथ इसमें लोगों को ना भड़काए बग़ैर खामोशी के साथ अप्लिकेशन दिए मिल पुलिस स्टेशन में ताकि वो आगे इस बात पर हमारी एक्शन ले उन लोगों के ताल्लुक से उनकी उनसे पूछताछ करें 아, 그럼 그, 바닥 샌드위